हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल आकी जीरो आप। तो कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। मैं भी बहुत अच्छा हूँ, स्वस्थ हूँ आपके प्यार और सपोर्ट की वजह से। हालांकि आप मेरे यूट्यूब थंबनेल देख करके समझ ही चुके होंगे, थंबनेल को देख के समझ ही चुके होंगे कि मेरा वीडियो क्या होने वाला है। तो मेरा वीडियो जो होने वाला है दोस्तों, मैं फर्स्ट टाइम अपने चैनल पे मैं फर्स्ट टाइम अपना एक अनबॉक्सिंग वीडियो बना रहा हूँ। ये मेरा फर्स्ट टाइम अनबॉक्सिंग वीडियो है। जो मैंने प्रोडक्ट लिया है उसके बारे में मैंने सोचा कि मैं क्यों ना इसके अनबॉक्सिंग वीडियो बना दूँ। तो हालांकि ये प्रोडक्ट मैंने 2-3 दिन पहले ही मंगाया था। तो अब मैं इसका अनबॉक्सिंग वीडियो में बना रहा हूँ कि मुझे लगा कि मुझे अनबॉक्सिंग वीडियो बनानी चाहिए। ये फर्स्ट टाइम मैं अनबॉक्सिंग वीडियो बना रहा हूँ। तो मेरा अनबॉक्सिंग वीडियो कैसा रहेगा और कैसा लगेगा आपको, अगर पसंद आएगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और अपने इस भाई को सपोर्ट कीजिएगा। अपने इस भाई को सपोर्ट कीजिए ताकि मैं आपके लिए ऐसे ही रोजाना नए नए वीडियोस लाता रहूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो क्या है प्रोडक्ट, वो तो आप थंबनेल में देख के समझ ही चुके होंगे। तो प्रोडक्ट मेरा ये है, जो है जेब्रोनिक्स का कीबोर्ड, गेमिंग कीबोर्ड जिसको बोलते हैं। कॉम्बो पैक है, इसमें माउस भी है। ठीक है, ये कॉम्बो पैक है। कॉम्बो इसमें है, इसमें आपका माउस और कीबोर्ड दोनों ही आता है। गेमिंग कीबोर्ड है। तो इसमें क्या फीचर्स दी गई है, क्या स्पेसिफिकेशन है इस पर, तो वो मैं आपको बताने वाला हूँ और इसको दिखाने वाला हूँ। ये कैसा मैंने लिया है, कैसा लग रहा है ये। तो इसको वीडियो को पूरा देखिए, ठीक है। और ये कितने प्राइस में मिला है, हालांकि मैंने इसको ऑनलाइन नहीं मंगाया है, ये मैंने ऑफलाइन लिया है। क्योंकि मुझे ऑनलाइन से सस्ता पड़ा ऑफलाइन में, तो इसलिए मैंने इसको ऑफलाइन लिया है। तो इसके बारे में मैं बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और वीडियो कैसा लगेगा ये मुझे एंड में आप कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना, ताकि मैं वीडियोस बनाता रहूँगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ये है, देख सकते हैं जेब ट्रांसफार्मर लिखा हुआ है इस पर। प्रीमियम गेमिंग कीबोर्ड एंड माउस कॉम्बो। ठीक है, तो एक हाथ से मैं वीडियो बना रहा हूँ, एक हाथ से मैं इसको कैमरा पकड़ के, अपना मोबाइल पकड़ के रखा हूँ। तो थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है, तो कोई नहीं, आपको बना के दिखाना है मुझे। तो ये मैं दिखा रहा हूँ इसको। ये देखिए, हालांकि मैंने 2-3 दिन पहले ही मंगाया था, आपको बताया ना, 2-3 दिन पहले मंगाया था। ये देखिए, ये कीबोर्ड है, ये गेमिंग कीबोर्ड है और ये माउस है। ठीक है, इसको हम निकालते हैं, इसको निकालते हैं। इसमें यूज़र मैनुअल दिया हुआ है, ये यूज़र मैनुअल दिया हुआ है। ठीक है, इसको रखते हैं हम साइड में। ये भी कुछ है, इसको भी रखते हैं साइड पे। और ये माउस है, और लुक बहुत ही अच्छा है, हालांकि जेब्रोनिक्स का है। तो लुक वाइज अगर इसकी बात करें हम, तो बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही अट्रैक्टिव लुक है इसकी। गेमिंग कीबोर्ड हालांकि बहुत अच्छी है। आप इसको गेमिंग, अगर आप गेम खेलते हैं तो आप इसको गेम के लिए यूज़ करते हैं तो बहुत ही अच्छा लगेगा ये। इसमें देखिए, यहाँ पे जेब्रोनिक्स का लोगो दिया हुआ है। ठीक है, ब्रांडिंग किया हुआ है, जेब्रोनिक्स ट्रांसफार्मर यहाँ पे लिखा हुआ है। ठीक है, ये इसमें बटन दी हुई है। अब तो हालांकि इस पे कुछ बताने वाली बात तो है नहीं। इस पे लाइट जलती है, और इसमें 4 तरह के लाइट जलते हैं। ठीक है, और 3 मूड है इस पे। तो कैसे लगती है लाइट जलने के बाद, वो मैं बताऊंगा आपको। इसको मैं लगा करके दिखाऊंगा अंधेरा में थोड़ा, तो ताकि आपको लाइट समझ में आए इसकी, तो क्या कैसे लगती है ये लाइट में। ठीक है, और ये माउस है। ठीक है, ये माउस है, देखिए कितना अच्छा लुक है इसका दिया हुआ है, बहुत ही अच्छा लुक दिया हुआ है। तो इसमें ये माउस आपको 6 बटन के साथ आता है दोस्त। 6 बटन इसमें आते हैं। जैसे ये है आपका, ये आपका राइट बटन है। ठीक है, ये लेफ्ट बटन है। ठीक है, ये सेंट्रल बटन है, और सेंट्रल में स्क्रॉल भी है। तो यहाँ पे आपका 4 बटन हो गए। ठीक, उसके बाद यहाँ पे है आपका, ये देखिए कैमरा थोड़ा सा, हाँ ठीक है, ये है बैकवर्ड फॉरवर्ड का बटन। ठीक है, तो ये 6 बटन के साथ आते हैं। प्लस ये यहाँ पे एक बटन दिया हुआ है, ये लाइट, इससे और लाइट की कलर शायद चेंज होती है। तो इसको मैं जला के दिखाऊंगा, तब पता चलेगा कि इसके लाइट को कैसे जल रही है और इसका क्या फंक्शन है। ये बटन तो मैंने बता दिया आपको। ठीक है, और ये जो आपका है, इसका जो रेजोल्यूशन है, 1000 रेजोल्यूशन का ये है। तो DPI जो इसको बोलते हैं हम। ठीक है, ये देखिए आप यहाँ पे DPI लिखा हुआ है बॉक्स में। ये देखिए 1000, 1600, 2400, 3200। ठीक है, तो इस पे DPI, जैसे DPI अगर मानते हैं रेजोल्यूशन की, तो गेमिंग के मामले में 1000 से 1200 अगर इसकी रेजोल्यूशन होती है। ठीक है, तो वो गेमिंग के मामले में बहुत ही अच्छा माना जाता है। ठीक है,
तो गेमिंग के मामले में हालांकि इसे बहुत अच्छा माना जाता है। 1200 1000 1200 1000 से 1200 DPI सबसे अच्छी सेटिंग मानी जाती है गेमिंग के मामले में। तो जो लोग गेम खेलते हैं हालांकि वो DPI समझ चुके होंगे DPI क्या है, ठीक है। डॉट पर इंच बोलते हैं उसको, ठीक है, फुल फॉर्म उसको डॉट पर इंच है। तो वो आप जो गेम खेलते हैं वो समझ चुके होंगे रेजोल्यूशन का मतलब क्या है, रेजोल्यूशन का क्या काम है, और 1000 DPI 1200 DPI से क्या सेटिंग, कितनी सेटिंग में क्या होता है, तो ये उनको पता चल जाएगा, ठीक है। तो हालांकि मैं बता दिया कि ये गेमिंग के लिए ये कीबोर्ड बहुत अच्छा है। और भी गेमिंग के लिए कीबोर्ड आते हैं, लेकिन मैंने जो लिया है मुझे ये अच्छा लगा, तो मैंने आपको ये दिखाया कि मैंने ये कीबोर्ड लिया, तो ये अच्छा लग रहा है, ठीक है। तो ये गेमिंग कीबोर्ड है, हालांकि मैं गेमिंग करता नहीं हूँ, गेम करता नहीं हूँ, लेकिन मैंने कीबोर्ड लिया क्योंकि कीबोर्ड में लाइट दी हुई है, तो लाइट अच्छी लगती है, इसके वजह से मैंने ये कीबोर्ड लिया कि काम करने में थोड़ा अच्छा लगे, इसके लिए मैंने लिया। इस पर आप देख रहे हैं यहाँ पे ये बटन दिया हुआ है, लाइट का लोगो भी लगा हुआ है इस पर, तो इससे लाइट ऑन ऑफ होती है, ठीक है। और ये दोनों को अगर बटन F1 और इसको अगर दोनों को एक साथ क्लिक करते हैं तो लाइट ना ब्लिंकिंग की तरह होती है, ऑन ऑफ मतलब लाइट ब्लिंक करेगी, ऐसे होती है। यहाँ पे लॉक बटन दी हुई है, ठीक है, ये सब चीज़ें दिए हुए हैं इसमें, ठीक है। मल्टी कलर LED विथ 4 मूड्स, 3 लाइट मूड्स है, 1 ऑफ मूड है, यही वाला मैंने बताया आपको, ये ऑफ मूड है, ठीक है। बाकी मैं आपको दिखाऊंगा आपको अपने इसको लाइट जला करके मैं। और क्या दिया हुआ, 2 स्टेप स्टैंड है इस पर, 2 स्टेप स्टैंड इसका है यहाँ पे, ये देखिए, ये इसको स्टैंड करके आप रख सकते हो, ये 2 स्टेप स्टैंड है, ठीक है। बैक लाइट ऑन ऑफ है, गोल्ड प्लेटेड USB है इसका, जो ये दिया हुआ है, ये गोल्ड प्लेटेड USB दिया है, बहुत बेहतरीन क्वालिटी का दिया हुआ, अच्छा लग रहा है ये, तो ये दिया हुआ है। उसके बाद और भी केबल के बारे में बताया गया है। केबल आपका हालांकि आप देख सकते हैं केबल बहुत अच्छा है, इसका क्वालिटी बहुत अच्छा है। तो इसका और कुछ आपको मैं बता दूं, वाइड गेमिंग माउस, ये जो मैंने माउस आपको बताया, ये जो माउस है तो इसमें दिए हुए हैं ब्रीथिंग LED 7 कलर्स, ठीक है। ये 7 कलर ब्रीथिंग LED है, मतलब ये लाइट ब्लिंक ऐसे ऐसे हल्का हल्का करते रहेगी, उस पर है ये, ठीक है। कॉम्पैक्ट एर्गोनॉमिक डिज़ाइन, अब डिज़ाइन देख सकते हैं, डिज़ाइन तो इसकी बहुत अच्छी है, बहुत लुक वाइज बहुत अच्छी लग रही है ये। तो ये दिया हुआ है, हाई क्वालिटी बटन है इसके, बटन देख सकते हैं, क्वालिटी इसकी बहुत अच्छी है, ठीक है। डेडिकेटेड बटन DPI फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड, ये देखिए, ये बैकवर्ड और फॉरवर्ड का इसका डेडिकेटेड अलग से दिया हुआ है, इसलिए लिखा हुआ है यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद ये टोटल नंबर ऑफ बटन 6 है, मैंने आपको बताया नंबर 6, 6 बटन के हैं। सेंसर ऑप्टिकल है, पावर कंजप्शन 5 वोल्ट DC 5 वोल्ट से 1000 mAh का है, और रेजोल्यूशन 1624 है, ये मैंने आपको बताया, ये है। बटन लाइफ 2.5 मिलियन टाइम्स, ठीक है, इतने तक आप इसको ये कर सकते हो, ताकि ये ख़राब इसकी लाइफ है, तो बहुत लंबी लाइफ है, ठीक है। केबल लेंथ 1.8 मीटर्स की है, ठीक है। केबल टाइप वही जो सेम केबल टाइप है, ठीक है, उसके जैसे कीबोर्ड का केबल टाइप वैसे इसका भी है, ठीक। नेट वेट इसका 130 ग्राम है, ये 130 ग्राम इसके वेट है, ठीक है। और कीबोर्ड की जो वेट करते हैं, इसका वेट है 678 ग्राम, ठीक है, 678 ग्राम इसका वेट है। इसका भी केबल उतना ही लेंथ लंबा है, 1.8 मीटर का, और 80 मिलियन टाइम्स ये आपको कीबोर्ड की स्ट्रोक की लाइफ है। तो ये जो थी ये मैंने आपको बताया, ठीक है, ये मैंने लिया। अगर आपको अच्छा लगता है तो इसको ऑनलाइन में भी ले सकते हो। ऑनलाइन में इसकी प्राइस में देखा, ऑनलाइन में प्राइस इसका बता रहा था 1399, मतलब 1399 रुपये, और मैंने ऑफलाइन में इसको लिया है अपने मार्केट से, लोकल मार्केट से, सामने मार्केट से मैंने लिया, तो मार्केट में मुझे ये मिल गया 1150 1200 के लगभग में, ठीक है, 1200 आसपास में मुझे सारा ये पूरा सेट मिल गया। तो कुछ सेविंग्स हो गई, थोड़ी बहुत सेविंग्स हो गई, तो अच्छा है। तो चलिए, वीडियो अगर अच्छा लगे तो आप मुझे मेरे मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ये देखिए जैप ट्रांसफार्मर कीबोर्ड गेमिंग है। तो चलिए, अब वीडियो को लंबा नहीं करते, अब ख़त्म करते हैं वीडियो को। आपको दिखाते हैं अभी, सॉरी, आपको दिखाएंगे ये कि ये लाइट जलती है तो कितनी खूबसूरत लगती है इसका लाइट जलने के बाद। तो लाइट जलने के बाद मैं आपको वीडियोस मैं बना करके इस पर दिखा रहा हूँ, तो मैं लाइट जला के दिखाऊंगा। दोस्त, मैं इसको लाइट पे जला के दिखा रहा हूँ आपका कीबोर्ड की लाइट कैसे लग रही है। तो लुक वाइज बहुत अच्छी, बहुत बेहतरीन लग रही है ये। और ये बटन मैंने जो आपको बताया था, ये बटन बस लाइट को ऑन ऑफ करने के लिए और कलर चेंजिंग के लिए है। और ये दोनों बटन अगर एक साथ क्लिक करते हैं तो लाइट जो है ब्लिंकिंग करेगी,
ठीक है। साथ ही साथ ये माउस की जो बटन मैंने बताया आपको कि इसका फंक्शन क्या है, तो इसका फंक्शन यही है कि आप इसको कलर चेंज कर सकते हैं और साथ ही साथ इसको माउस की लाइट को बंद भी कर सकते हैं। बस ये फंक्शन है इसका, ठीक है। और ये जो भी बटन्स है इसके, बाकी तो जो लोग यूज़ करते हैं गेमिंग कीबोर्ड उनको तो पता ही होगा। अब ये देखिए अंधेरा में मैं दिखा रहा हूँ इसको, देखिए कितना बेहतरीन लुक लग रहा। और ये मैंने दोनों को एक साथ क्लिक किया था, वो देखिए लाइट ब्लिंकिंग कर रही है, तो बहुत ही बेहतरीन लगेगा। ये ऑन ऑफ करने का बटन और सेम उसी से बटन से ऑन ऑफ कर सकते हैं आप लाइट को। तो देखिए कितना अच्छा लुक वाइज बहुत ही बेहतरीन लग रहा है ये कीबोर्ड। तो हालांकि ये तो है जेब्रोनिक्स का ब्रांडेड है, तो बहुत ही अच्छा क्वालिटी भी बहुत अच्छा है और लुक वाइज भी बहुत बेहतरीन बनाया है इसको। तो आपको एक वीडियो और या अनबॉक्सिंग का वीडियो कैसा लगा और ये कीबोर्ड का वीडियो कैसा लगा, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और अच्छा लगे तो मुझे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलते वीडियो को ख़त्म करते हैं। मेरा अनबॉक्सिंग वीडियो, तो ये फर्स्ट टाइम मैंने अनबॉक्सिंग वीडियो बनाया है, तो शायद आपको अच्छा लगे। और अगर अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना, ताकि मैं ऐसे ही रोजाना वीडियो बनाता रहूँ। और सब्सक्राइब करने के साथ साथ मेरे बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा जरूर। और मुझे अपना प्यार और सपोर्ट जरूर कीजिए दोस्त। अगर प्यार और सपोर्ट आप जब तक मुझे सब्सक्राइब नहीं करेंगे तब तक तो मुझे मोटिवेट तो मिलेगा ही नहीं कि मैं वीडियोस अभी बना रहा हूँ। मन टूट जाएगा यार। होता है ना कि चलो अब कोई रेस्पॉन्स नहीं आ रहा, कोई सब्सक्राइबर नहीं आ रहे हैं या फिर मेरे वीडियोस पे व्यूज़ नहीं आ रहे, तो क्या वीडियोस बनाना है। बट लेकिन मैं वीडियोस बनाता रहूँगा, आपके लिए बनाता रहूँगा। आप मुझे कभी ना कभी सपोर्ट तो ज़रूर करेंगे आप, क्योंकि मैं आपके लिए हेल्पफुल वीडियोस, हेल्पफुल टिप्स मैं लाता रहूँगा। तो चलिए वीडियो को ख़त्म करते हैं, मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो पे नेक्स्ट टॉपिक पे। जय हिंद।